हाय दोस्तों, स्वागत है आपका मेरा यूट्यूब चैनल पर नेचर एंड एनिमल विद शेख अतीक। दोस्तों मैं आ चुका हूं एनआर गोट फार्म में जो बेस्ड है अजमेर राजस्थान में। कॉन्टैक्ट पर्सन मिस्टर राजकुमार जी है। दोस्तों रिक्वेस्ट आई कि फार्म में नया लॉट आ चुका है, काफ़ी बल्क में जानवर आए हैं, खूबसूरत जानवर आए हैं, तो ये वीडियो मैं बना रहा हूँ। जानकारी देना चाहूँगा, ये सभी जानवर जो आप देख रहे हैं ये सिरोही एंड गुजरी दो नस्ल के जानवर इसमें अवेलेबल है। हाइट देखिए, काफ़ी लंबे हाइट के जानवर है, बकरी है, सभी खूबसूरती बेमिसाल है, हेल्दी जानवर है। फार्म इनका काफ़ी बड़ा रहता है। जब ये वीडियो बनाते हैं तो तादाद में जानवर अपने वीडियो में दिखाते हैं। खासियत इनकी फार्म की ये है कि ऑलवेज बेहतरीन नस्ल के जानवर अवेलेबल रहते हैं। ऑल इंडिया गोट सप्लायर के लिस्ट में आते हैं। कस्टमर फीडबैक रेटिंग्स काफ़ी हाई है इनका। प्राइस इसमें मेंशन इसलिए नहीं किया जा रहा है, ये वीडियो एज अ प्रेजेंटेशन दिखाने की कोशिश है कि काफ़ी जानवर है और ये अवेलेबल है। फर्दर डिटेल्स के लिए आप खुद नंबर पे कॉल करें, बुकिंग नंबर स्क्रीन पर है। ट्रांसपोर्ट की कोई भी दिक्कत नहीं है, ट्रांसपोर्ट ऑलवेज अवेलेबल रहता है 24/7। जी हाँ, ट्रांसपोर्ट की कोई प्रॉब्लम नहीं है। घर बैठे पसंद कीजिए एंड ऑर्डर कीजिए। इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं दूसरे वीडियो में। टेक केयर, बाय फॉर नाउ।